So finally, I think after talking for a year, finally we are face to face talking, and it's so good to see you. Also because we both are from Lucknow. Obviously, I have a very soft corner for people from Lucknow. I'm in a good space. Thank you for having me on the interview. This is Mother's Day. आपके तीन बच्चे हैं and you're a single mother and you've really you know broken the norm when you talk about career also. कि जो करियर की शुरुआत थी, सिंगिंग की शुरुआत थी, you started in your 30s. So talk about that struggle कैसा था? Yeah, no, I've had my share also. Someone I know very well, CEOs of a big company, said to me when in the middle of a meeting, this is when I'm coming with success, I'm doing well, said to me, you know, babe, you're not 21, so it's a bit difficult. Oh God. And I was like, oh, okay. मुझसे ये भी कहा जाता है कि नहीं, you know, अपनी एज को मत बताया करो. Oh God. अपने बच्चों के बारे में ज्यादा फोटोज मत लगाया करो. I just felt like हम कहाँ पर रह रहे हैं, पूरी दुनिया में. I mean, जितने बड़े से बड़े जो स्टार्स, I mean, आप जेनिफर लोपेज को देख लीजिए, absolutely, बियॉन्से को, रियाना को, Kim Kardashian को, I mean, they are all mothers, and that is a no. In fact, I think it is a good thing. I am working and I have children. I lead a normal life. एक एज के ऊपर किसी का करियर होल्ड करना बहुत ही गलत बात है, बिकॉज यू आर नॉट सेलिंग टैलेंट और वॉइस और एनीथिंग, यू आर सेलिंग सेक्स. That's it. You're trying to say that you're not hot. चलो आप एक एक्टर को बोल रहे हो, I understand. Because but for a singer जिसकी आवाज इतनी अच्छी है, जिसने already charts pe, she is at the top of her game, and even then to hear this must be heartbreaking, right? No, actually I don't take it personally, because jo log aisa sochte hain, I think wo thode se backward hain. You know, main kisi ka dil nahi dukha rahi hu, main ek acha kaam kar rahi hu, logon ko khush karne ke liye ek job karti hu, apna ghar chalati hu, apne bachchon ko chalati hu. So sweet, I think every girl should have that self respect. Bahut se log hain jo rote hain ki are hamare paas aise nahi hai, waise nahi hai, but wo kuch karte bhi nahi hai apni zindagi ke sath. बिल्कुल सही बोला. Like, अपनी जगह से हिलना नहीं चाहते हैं, लेकिन वो चाहते हैं कि जिंदगी बदल जाए. You got married really early, right? And, I was 18. You were like a child. So, I'm still a child. you are. You know, after having three kids and getting divorced, and India जैसी कंट्री में जहाँ पे divorce is such a taboo, and not anymore, but it was, right? And then फिर जब तीन बच्चे होते हैं तो अरे कैसे करेगी, क्या करेगी, कैसे पालेगी इन्हें, you know, so many questions आपके दिमाग में भर दिए जाते हैं. So talk about that. When I got married, then I couldn't take up my music because I wasn't allowed to by the family. And it's okay, everybody's got their own norms and ways of living. And when I started working again after my divorce, तो मुझे अपने काम के लिए, you know, बच्चों को छोड़ के बॉम्बे जाना पड़ता था. Oh my God, मुझे इतनी गलत गलत बातें लोग सोसाइटी में, फ्रेंड सर्कल में, फैमिली में, एक्सटेंडेड फैमिली में इतना ज्यादा बोलते थे कि अच्छी मदर नहीं है, अपने बच्चों को छोड़ के चली जाती है, पता नहीं क्या करती है, क्या करती है, अकेले रहती है, और ऐसा क्या करियर और फेम है जिसके पीछे इतना भाग रही है कि बच्चों को छोड़ना है. People used to say that to me on my face. They used to say it to my parents. They used to say it to my mother. They used to say it to my friends. You know, a lot of people used to look down upon me until I became, I got some success. And even after that, so I know what I'm doing. I know the way I work. Obviously, shuru mein thoda sa chupti thi ye sab baatein. I'm sure. But yeah, I'm working. I'm a working mother. And that is amazing. Thank God, मैंने अपने अपने लिए और अपने बच्चों के लिए बहुत अच्छी जिंदगी बनाई है, और Touchwood. अच्छे स्कूलों में पढ़ाया है, और अच्छी एक you know, gracious life दी. Absolutely. So, I'm very proud of. मुझे क्या बताओ कि एक शादी में जो औरतें सुन रही हैं, जो कि बच्चों की वजह से या फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस ना होने की वजह से एक टॉक्सिक शादी में टिकी रहती हैं, ऑलवेज इन योर हेड, यू वर वन ऑफ दोस. आई एम वेरी ऑब्जर्वेंट एंड आई थिंक यू वर द काइंड्स जो कि बहुत जल्दी सप्रेस हो जाती थी. टोटली, ऑफ कोर्स. आई मीन, व्हेन यू आर डिपेंडेंट ऑन वन पर्सन, यू हैव टू लिसन टू देम, यू नो, यू हैव टू लिसन टू द फैमिली, एंड इट्स ओके. आई थिंक भगवान का मेरे ऊपर बहुत बड़ा हाथ था, बिकॉज मेरा काम बहुत ही अच्छे से शुरू हुआ, एंड बट मैंने मेहनत भी बहुत करी है. मतलब ऐसे ही नहीं कुछ हो जाता है, यू नो. बिल्कुल सही बात. अरे इसको तो बहुत शी वाज लकी. नहीं, मेरा अगर एक गाना निकला तो मैंने 15-15, 20-20 घंटे काम किया रोज. आई डिडंट सी माय चिल्ड्रन फॉर वीक्स, मंथ्स. इट वाज वेरी, इट वाज अ ह्यूज स्ट्रगल एंड स्टिल इज अ स्ट्रगल. आई एम श्योर यार, मदर्स गिल्ट इज दिस टर्म जो कि होता ही होता है जब भी अपने बच्चे. Huge. Right. मेरा ऐसा मानना है जो सिंगल मदर्स होती हैं उनके बच्चे बड़े कमाल के बड़े होते हैं, बिकॉज वो इंडिपेंडेंट होते हैं, उनको पता है क्या करना है, क्या सही क्या नहीं, है ना, ऐसा होता है, राइट? मेरे बच्चे बहुत ही इंडिपेंडेंट पले बड़े हैं, काफी फैमिली वैल्यूज हैं, उनकी लाइफ की वैल्यू है, टाइम की वैल्यू है. बहुत छोटे में ही सब कुछ कर लेते हैं, सफाई भी कर लेते हैं, कुकिंग भी कर लेते हैं, शॉपिंग भी कर लेते हैं, स्कूल भी चले जाते हैं, आइनिंग भी कर लेते हैं, सब कुछ कर लेते हैं, बिकॉज जब माँ नहीं है तो क्या करते. So sweet. कैसे डील करती हो इस मदर्स गिल्ट? इट्स वेरी डिफिकल्ट, यू नो, एक जो गंदी वाली फीलिंग आती है, दैट्स ऑलवेज देयर. आई ऑलवेज थिंक
अबाउट पॉजिटिव्स इन लाइफ. मैं एक ऑप्टिमिस्टिक लड़की हूँ, मैं हर चीज में एक पॉजिटिव देखती हूँ. वाओ, एंड योर थ्री किड्स आर सो ब्यूटीफुल. आई सॉ दिस ब्यूटीफुल पिक्चर. कंप्लीट फैमिली बोलते हैं ना, इट वाज सच अ ब्यूटीफुल पिक्चर एंड यू हैव सच ब्यूटीफुल वाइब्स. आई वांट टू आस्क यू दैट व्हेन वाज दैट टाइम व्हेन यू डिसाइडेड दैट ओके आई एम डन, आई कैन नॉट बी इन दिस मैरिज एंड आई हैव टू वॉक आउट एंड टेक माय किड्स अलोंग एंड आई एम ओके विद स्टार्टिंग अगेन. मैं फिर से सब कुछ करूंगी. आई एम ओके विद बीइंग अ सिंगल पेरेंट. तो वो क्या मोमेंट था? यू वर लाइक, you don't know? I don't know. Honestly, अब मैं जब उस बारे में सोचती हूँ तो मैं कांप जाती हूँ, because I don't know कि मुझमें इतनी हिम्मत कहाँ से आई तीन बच्चों के साथ, no job. इसीलिए बहुत से लोग कहते थे कि इसको कौन सपोर्ट कर रहा है, इसकी हिम्मत कहाँ से आई. कि अगर कोई औरत अगर वो बॉस बन गई तो यही बोला जाता है कि इसने कुछ तो गलत किया होगा to be at that position, right? गुड़िया बॉक्स में रखा गया था और उसका ध्यान रखा गया था, सब कुछ शेल्टर करके रखा गया था, एंड देन यू वर लाइक वेयर इज माय ओन आइडेंटिटी, एंड देन यू जस्ट टुक योर किड्स एंड इट टेक्स गट्स बॉस. लोग पूरी पूरी जिंदगी सोचते रह जाते हैं. And you've done it. कभी-कभी होता है, कभी-कभी मुझे लगता है कि you know, oh my God, मैं बहुत थक गई हूँ and आगे क्या करूँ ना करूँ, but फिर मुझे लगता है नहीं, I'm so lucky that I'm you know making music. फिर एक और गाना आ जाता है, you're like, चलो मैं ये वाला गा लेती हूँ उसके बाद सोचूंगी. नहीं नहीं नहीं, ऐसा तो नहीं. I think मैं मर के दम तक गाना गाऊंगी. Absolutely, you must. जब तक लोग accept करेंगे तब तक, नहीं करेंगे फिर भी गाऊंगी. So talking about singing, कोई भी एक गाना that you would want to sing? I'll sing my favorite song of mine. जुगनी तार खाई विच थाल, छड़ दुनिया दे जंजाल, कुछ नी निभ ना बंदे आहनाल, रखी साबत सिद्ध दा अमाहाल, वो पीर मेरे आ जुगनी जी, ए वे अल्लावा ने आ दी जुगनी जी, ए विना भी पीर दी जुगनी जी. Wow, यार क्या आवाज है करेगा. इट वाज सो गुड टू टॉक टू यू एंड ऑल द लव टू योर किड. ग्रेट टॉकिंग टू यू. ऑल द बेस्ट फॉर योर लाइफ एंड जिस तरह से लाइफ में चकदे फट्टे कर रही हो वैसे ही करती रहो. कमाल कर रही हो यार. अरे मैं नहीं रुकने वाली. रुकना भी नहीं. रुकोगी तो मैं मैसेज करूंगा, हेलो व्हाट्स हैपनिंग. ओके थैंक यू, नाइस टू टॉक टू यू. बाय बाय, टेक केयर.